Hello everyone, welcome to all of you after summer vacations. And as you know that before the summer vacations, we were at the chapter number 3, pair of linear equations in two variables. And we have already discussed about the introduction of the pair of linear equations and solutions of the pair of linear equations. We already discussed also about the graphical method of solving these equations. Today we are going to discuss second method to solve these equation, and that is substitution method. And for this method, let us take an example. X plus y is equals to 5. This is first equation. And 2x minus 3y is equals to 4. This is second equation. Let us take pair of linear equations in two variables. So, two variables are here, x and y, and these are two equations. Now, by solving substitution method, this method is very simple. Let us take that equation which is more simplest among equations. तो हमें ये सिंपल इक्वेशन लगी, तो x प्लस वाई इज इक्वल्स टू 5. तो यहां से मैंने किसी एक वेरिएबल की वैल्यू को सॉल्व किया. x इज इक्वल्स टू 5 माइनस वाई बाई ट्रांसपोजिंग माइनस वाई. ये आ गया हमारे पास x इज इक्वल्स टू 5 माइनस वाई. नाउ द नेम ऑफ द मैथड इज सब्स्टिट्यूशन मैथड. सो we take this value from equation 1 and substitute this value in second equation. अगर आपको simple equation, first वाली simple लग रही है, आप किसी एक variable की value को solve करोगे, उसको second में substitute करोगे. और अगर आपको second equation ज़्यादा easy लग रही है, तो आप second से किसी एक variable की value solve करके उसको first में substitute करोगे. अब हमने first को use किया है, that means substituting this value in equation 2. This is first equation and this is second equation. Now 2 into value of x, 5 minus y, minus 3 of y is equals to 4. Solving this, 10 minus 2y minus 3y is equals to 4. 10 minus 5y is equals to 4. Minus 5y is equals to 4 minus 10 by transposing. And minus 5y is equals to minus 6. And y is equals to 6 upon 5. This is the value of y. Now, this value, we can substitute y in this. This is our third naming कर दी इसकी third के लिए. So x is equals to substituting in third. X is equals to 5 minus y था हमारे पास, that means x is equals to 5 minus 6 upon 5, because we solved y is equals to 6 upon 5. Now x is equals to, taking LCM, 25 minus 6, and that is equals to 19 upon 5. So our solution is x is equals to 19 upon 5 and y is equals to 6 upon 5. So this is the method, substitution method. Once again, you have to given two equations which is more simpler. Calculate one value of first variable or second variable, it's your choice, and substitute this value in another equation, and by solving this you can get values of x and y. Similarly, let us take another example. For example, second question is x upon 2 plus 2y upon 3, this is equals to minus 1. This is first equation, and second equation is x minus y upon 3 is equals to 3. अब ये जो हमारी फर्स्ट इक्वेशन है,
इसको हम थोड़ा सा सिंपल फॉर्म में चेंज करेंगे, एलसीएम हमारे पास 6 आ जाएगा, मींस इसको जनरल फॉर्म में लेके आएंगे, जनरल फॉर्म ए एक्स प्लस बी वाई सॉरी ए वन एक्स प्लस बी वन वाई इज इक्वल्स टू सी वन, उस फॉर्म में इसको लेके आएंगे. नाउ इट बिकम्स 3x एंड इट बिकम्स 2 to the 4y इज इक्वल्स टू माइनस 1 एंड दिस इज इक्वल्स टू 3x प्लस 4y इज इक्वल्स टू माइनस 6. नाउ दिस इज आवर फर्स्ट इक्वेशन. हमने इसको थोड़ा सा सॉल्व किया है तो ये जनरल फॉर्म में है अब हमारे पास एंड दिस इज फर्स्ट इक्वेशन. नाउ सेकेंड इक्वेशन इज x माइनस वाई अपॉन 3 इज इक्वल्स टू 3. दिस इज आवर सेकेंड इक्वेशन. नाउ फ्रॉम सेकेंड इक्वेशन यू सी दैट सेकेंड इक्वेशन इज x माइनस वाई अपॉन 3 इज इक्वल्स टू 3. इट मीन्स x इज इक्वल्स टू 3, यहाँ ये नेगेटिव y अपॉन 3 है प्लस y अपॉन 3. इट बिकम्स x इज इक्वल्स टू 9 प्लस y. अब एक वेरिएबल की वैल्यू हमारे पास यहाँ सॉल्व हो गई, मीन्स हमने इसको कौन सी इक्वेशन से सॉल्व किया है, सेकेंड से. अब सेकेंड से इसको सॉल्व किया है तो इस वैल्यू को हम फर्स्ट इक्वेशन में सब्स्टिट्यूट करेंगे, सब्स्टिट्यूटिंग इन इक्वेशन 1. जब हम इसे 1 में सब्स्टिट्यूट करेंगे, अब हमारे पास फर्स्ट इक्वेशन है 3x प्लस 4y इज इक्वल्स टू माइनस 6. एक्स की वैल्यू ये हमने सब्स्टिट्यूट कर दी 9 प्लस वाई एंड प्लस 4y इज इक्वल्स टू माइनस 6. नाउ दिस अपॉन 3 9 प्लस वाई अपॉन 3 प्लस 4y इज इक्वल्स टू माइनस 6. 3 वन ज़ा 3 9 प्लस वाई प्लस 4y इज इक्वल्स टू माइनस 6. इट मीन्स 9 प्लस 5y इज इक्वल्स टू माइनस 6 एंड 5y इज इक्वल्स टू माइनस 6 माइनस 9. 5y इज इक्वल्स टू माइनस 15 मीन्स माइनस 15 अपॉन 5. y इज इक्वल्स टू माइनस 3 मीन्स आवर सॉल्यूशन ऑफ द इक्वेशन इज x इज इक्वल्स टू 9 प्लस y अपॉन 3 मीन्स x इज इक्वल्स टू 9 प्लस y की वैल्यू हमारे पास माइनस 3 है अपॉन 3 एंड x इज इक्वल्स टू 9 माइनस 3 अपॉन 3 विच इज इक्वल्स टू 6 अपॉन 3 एंड दैट इज इक्वल्स टू 2. इट मीन्स x इज इक्वल्स टू 2 एंड y इज इक्वल्स टू माइनस 3. दिस इज सॉल्यूशन ऑफ दिस इक्वेशंस. अच्छा आपके लिए होमवर्क है कि आप इस एक्सरसाइज में 3.3 एक्सरसाइज में जो फर्स्ट क्वेश्चन है आपका सॉल्व द फॉलोइंग पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन बाय सब्स्टिट्यूशन मेथड, उसमें आपको 6 पार्ट्स गिवन है. यू हैव टू सॉल्व दीज पार्ट्स और अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप मुझे व्हाट्सएप करेंगे. ये 6 पार्ट आपको सॉल्व करने हैं और कल ही आपने मुझे बताना है कि आपको ये समझ में आए हैं या नहीं आए, आपके क्वेश्चन सॉल्व हुए हैं या नहीं हुए हैं, वो आप मुझे बताओगे. ओके, थैंक यू, टेक केयर.